सागर, सगरा और सरोवर जीवन और मृत्यु की लहरों से लहराते इस भवसागर से पार उतरने का लक्ष्य रखने वाले समाज ने तरह तरह के तालाब बनाए हैं और बहुत रुचि के साथ उनके नामकरण किए हैं। ये नाम तालाबों के गुणों पर, स्वभाव पर, तो कभी किसी विशेष घटना पर रखे जाते थे। इतने नाम, इतने प्रकार कि कहीं नामकरण में भाषा का कोश कम पड़े तो बोली से उधार लेते थे, तो कहीं ठेठ संस्कृत तक जाते थे। सागर, सरोवर और सरनाम चारों तरफ मिलेंगे। सागर लाड़ प्यार में सगरा भी हो जाता है। सरोवर कहीं सरवर भी है। सर संस्कृत शब्द सरस से बना है और गांव में इसका रस सैकड़ों बरसों से सर के रूप में मिल रहा है। आकार में बड़े और छोटे तालाबों का नामकरण पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्दों की इन जोड़ियों से जोड़ा जाता रहा है। जोहड़ जोहड़ी, बंध बंधिया, ताल तलैया तथा पोखर पोखरी। ये जोड़ियां मुख्यतः राजस्थान, हरियाणा, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल में जगह जगह हैं और सीमा पार नेपाल में भी। पोखर संस्कृत के पुष्कर से मिला है। बंगाल में तो हर घर के पास पोखर हुआ करते थे। वहां तालाब के लिए पुष्करणी शब्द भी चलता रहा है। डिग्गी नाम हरियाणा, पंजाब और दिल्ली में चलता था। पानी रखने के छोटे हौज से लेकर बड़े तालाब तक डिग्गी नाम मिलता है। कभी दिल्ली में लाल किले के ठीक सामने लाल डिग्गी नामक एक बड़ा तालाब था। डिग्गी शब्द दीघी और दीर्घिका जैसे संस्कृत शब्दों से आया है। हौज का उदाहरण दिल्ली का हौज खास है, जो अब तालाब से अधिक एक मोहल्ले की तरह पहचाना जाता है। ताल कई जगह हैं, पर इसी से मिलता जुलता शब्द चाल एक क्षेत्र में सीमित होकर रह गया। यह क्षेत्र है हिमालय का। इन पहाड़ी जिलों में कभी गांव गांव में चाल थीं। चाल कोई 30 कदम लंबी, इतनी ही चौड़ी और कोई 4-5 हाथ गहरी होती थी। हिमालय में चाल कहीं खाल है, कहीं तोली है, तो कहीं चौरा भी। ठेठ उत्तर के ये शब्द दक्षिण तक चले जाते हैं। केरल और आंध्र प्रदेश में चैर और चेरुवु शब्द तालाब के अर्थ में ही पाए जाते हैं। चौकोर पक्के घाट से घिरे तालाब चोपड़ा या चौपड़ा और अर का डढ़ होकर चौपड़ा भी कहलाते हैं। चौपड़ा उज्जैन जैसे प्राचीन शहर में, झांसी जैसे ऐतिहासिक शहर में तथा चिरगांव जैसे साहित्यिक स्थान में भी हैं। चारों तरफ से अच्छे पक्के घाटों से घिरा तालाब चौघरा कहलाता है। इसमें एक तरफ संभवतः औगौर की तरफ का भाग कच्चा छोड़ दिया जाता था। कहीं कहीं तालाबों में स्त्री और पुरुषों के नहाने के लिए भी अलग प्रबंध होता था। छत्तीसगढ़ में डौकी घाट महिलाओं के लिए तो डौका घाट पुरुषों के लिए बनते थे। बिहार में दो गांव के बीच निर्जन क्षेत्र में गुहिया पोखर मिलते हैं। अपने आप बने ऐसे ही तालाबों का एक और नाम है अमहा ताल। छत्तीसगढ़ी में अमहा का अर्थ है अनायास। अमहा का एक अर्थ आम तो है ही। आम के पेड़ से बड़ी बड़ी अमराइयों से घिरे ताल अमहातरिया ताल या आमातरिया कहलाते हैं। इस तरह अमरोहा था। आज यह एक शहर का नाम है, पर एक समय आम के पेड़ों से घिरे तालाब का नाम था। वहीं लखपेड़ा ताल लाखों पेड़ों से घिरा रहता। कहीं कहीं ऐसे तालाब को लखरांव भी कहा गया है। लखरांव को भी पीछे छोड़े, ऐसा है भोपाल का ताल। बड़ों की बात छोड़ें, लौट कर आए छोटे तालाब पर। उथले, कम गहरे, छोटे आकार के तालाब चिखलिया कहलाते थे। ऐसे तालाबों का एक पुराना नाम डाबर भी था। बाई या बाव भी ऐसे ही छोटे तालाबों का नाम था। बाद में यह नाम तालाब से हटकर बावड़ी में आ लगा। दिल्ली में कुतुब मीनार के पास राजों की बाव नामक बावड़ी आज इस शब्द की तरह ही पुरानी पड़ चुकी है। कई जगह बहुत पुराने तालाबों के पुराने नाम यदि समाज को याद रखने लायक नहीं लगे तो वे मिट जाते और उन्हें फिर एक नया नाम मिल जाता, पुरनैहा, यानी काफी पुराना तालाब। आसपास के तालाबों की गिनती में सबसे अंत में बने तालाब नवताल, नौताल, नया ताल कहलाने लगते। वे पुराने भी पड़ जाते तो भी इसी नाम से जाने जाते।